दोस्तों आज गोलपिया ने अपने लड़के को वृक्ष में टांग देते और रस्सी को काटे हैं, तभी बोरा में पैक हो जाते हैं। तो गोलपिया ने बोरा को नचाकर फेंकते हैं। तो भोलुआ और छमिया ने रोमांस करते रहते हैं। तो उसके आबा आते हैं, तभी मोलुआ ने छुप जाते हैं। तो गोलपिया ने छमिया को मारते पैर से, तो छमिया ने नीचे गिर जाती है। तो कलुआ और भोलुआ टकराते हैं। तो बोरा में से निकलता भोलुआ तो दोनों ने झोले को एक साथ फेंक देते हैं। तभी उसके आबा गुस्सा होते हैं। तो दोनों शरारते लड़के ने भाग जाते हैं। तभी मैडम जी ने पढ़ाते रहते हैं। तो दोनों लड़के ने कुर्सी में कुंडी फंसाकर खींच देते हैं। तो जैसे ही बैठते हैं तो पलट जाती है। तो मोलुआ ने पाक फेंकते हैं। तो कुर्चाकार खुशी होने लगते हैं। तो मास्टर जी को बोलते हैं। तो मास्टर जी ने डंडे से पिटते हैं। तभी मास्टर जी ने पढ़ाते रहते हैं। तो बम लगाकर मास्टर जी को 2 टुकड़े में कर देते हैं। तभी फिर से डंडे से मरता है। तो बैल में जाकर घुस जाते हैं। दोस्तों इसके आगे क्या हुआ देखने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो यार।